दोस्तों आज के एक नए वीडियो में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में आप लोग को बताऊंगा जो भी यूट्यूबर्स बड़े यूट्यूबर्स एंड जो लोग फनी कॉमेडी वीडियो बनाते हैं एंड आप भी उसका जो भी साउंड इफेक्ट होता है वो आप डाउनलोड करना चाहते हैं नो कॉपीराइट वाला। आज की इस वीडियो में आप लोग को दो टिप्स बताने वाला हूँ। दोनों टिप्स से आप आसानी से नो कॉपीराइट साउंड को डाउनलोड कर सकते हैं। आपको अभी कोई भी जरूरत पड़े साउंड इफेक्ट का सभी साउंड इफेक्ट यहाँ पर अवेलेबल लोड कर सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं बिना देर करते हुए। जो हम लोग का तरीका आता है उसके लिए आपको अपने फोन के क्रोम ब्राउज़र पर चला आना होगा। ठीक है, आपका फोन में तो क्रोम ब्राउज़र होगा ही। उसके बाद यहाँ से आपको सिंपल सर्चिंग करना है मिक्स किट। यहाँ पर आप स्पेलिंग देख सकते हैं MIXKIT मिक्स किट। यहाँ पर सिंपल आपको यहाँ पर सर्च कर देना है मिक्स किट एंड सबसे फास्ट में जो वाला ऑप्शन है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर इसमें आपको क्लिक करना है मिक्स किट। गाइस हम लोग क्लिक कर देते हैं इसमें हम लोग जैसे क्लिक करेंगे हमारे सामने इस तरह का आ जाएगा एंड ऐसा आपको देखने को मिल जाएगा। बहुत सारा साउंड इफेक्ट का ऑप्शन है यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आपको साउंड इफेक्ट पर आपको क्लिक करना है। जैसे हम लोग साउंड इफेक्ट पर क्लिक करते हैं हमारे सामने कुछ इस प्रकार का आ जाएगा एंड यहाँ से जो भी साउंड आपको चाहिए यहाँ से आप सर्च कर सकते हैं एंड यहाँ से देख सकते हैं बहुत सारा साउंड इफेक्ट देख सकते हैं। ऐसे बहुत सारा देख सकते हैं साउंड इफेक्ट देख सकते हैं। ऐसा बहुत सारा साउंड इफेक्ट यहाँ पर मिल जाएगा आपको। यहाँ पर देख सकते हैं एंड देख सकते हैं बहुत सारे साउंड इफेक्ट यहाँ पर है। इंट्रो का भी देख सकते हैं, यहाँ से देख सकते हैं बहुत सारा यहाँ पर साउंड इफेक्ट है एंड ऐसा आपको कोई भी अगर सर्च करके देखना है ऐसा देख सकते हैं टेक्नोलॉजी एनिमेशन जिस कैटेगरी का आपका म्यूजिक चाहिए गेम लाइफ स्टाइल सब कुछ का यहाँ पर आपको मिल जाएगा। ट्रांसपोर्ट एनिमेशन सब कुछ का टेक्नोलॉजी यहाँ पर सब का सब यहाँ पर देख सकते हैं। किस तरह का आपको चाहिए सारा का सारा यहाँ पर दिया हुआ है। एलार्म का चाहिए तो एलार्म यहाँ पर आपको टेक्नोलॉजी में इतना तरह का मिल जाएगा। जैसे डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपल ये डाउनलोड ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर सिंपल डाउनलोड वाला ऑप्शन पर क्लिक करना एंड कन्फर्म डाउनलोड फॉर योर डिवाइस यहाँ पर आपको कन्फर्म कर देना है एंड आपका जो यहाँ पर देख सकते हैं गेट अनलिमिटेड डाउनलोड्स यहाँ पर देख सकते हैं हमारे यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। गाइस कुछ इस प्रकार से हमारा फास्ट जो तरीका ये होता है एंड गाइस हम लोग का सेकंड तरीका होता है ये आपको प्ले स्टोर पर चले जाना होगा एंड प्ले स्टोर पर आने के बाद यहाँ से आपको एक एप्लीकेशन है जहाँ पर भी आपको सारा का सारा मिल जाएगा। तो उस एप्लीकेशन का नाम है साउंड। यहाँ पर मैं सर्च कर देता हूँ साउंड, वही नाम है साउंड बटन। तो हम लोग चले यहाँ से जो कि टाइपिंग कर देते हैं साउंड बटन BU बटन। यहाँ पर जैसे साउंड बटन सर्च करेंगे हमारे सामने कुछ इस प्रकार का आ जाएगा। बहुत सारा एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। तो गाइस आपको ये वाला सब एप्लीकेशन जो उसके लिए सबसे ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा ये वाला फनी जॉक साउंड इफेक्ट बटन। यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक करना है एंड गाइस इससे आपको डाउनलोड कर लेना। गाइस मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हूँ। तो उसके बाद मैं ओपन पर क्लिक करूँगा एंड हमारे सामने कुछ इस प्रकार का ओपन हो जाएगा। गाइस थोड़ा सा आपको ऐड कर लेना है उसको इस प्रकार का है। उसके बाद सबसे ऊपर साउंड बटन पर आपको क्लिक करना एंड गाइस साउंड बटन पर आप जैसे क्लिक करेंगे हमारे सामने बहुत सारा साउंड इफेक्ट आ जाएगा। चलिए हम लोग यहाँ पर साउंड बटन पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारा साउंड इफेक्ट ऑल पर क्लिक करेंगे एंड बहुत सारा साउंड इफेक्ट है। बहुत सारा साउंड इफेक्ट है यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारा जिस तरह का आप चाहते हैं फनी एंड सभी तरह का। गाइस सभी तरह का यहाँ पर है। ऐसे आपको डाउनलोड करने के लिए सिंपल है इसमें जिससे आपको डाउनलोड करने के लिए करना क्या होगा सिंपल इसमें क्लिक करके आपको रखना होगा एंड उसके बाद यहाँ पर देखने को मिल जाएगा आपको सबसे ऊपर सेव का ऑप्शन। हमारे को सेव पर क्लिक कर देना एंड सेव पर आप जैसे क्लिक कर देते हैं हमारे जो ऑडियो सेव हो जाएगा एंड उसके बाद आपको अपने मैजिक फाइल में अपने फाइल में चले जाना होगा एंड फाइल में जाने के बाद वो सब मैजिक आपको यहाँ पर मिल जाएगा। और आपको नहीं मिलता है तो यहाँ से आपको जो भी फाइल का नाम होगा यहाँ से आपको सर्चिंग करना होगा एंड उसके बाद आपका जो मैजिक होगा वो साउंड इफेक्ट होगा यहाँ पर सारा का सारा आ जाएगा। जो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद है तो वीडियो को जरूर लाइक करें।